इस बोर्ड में क्या किया है, एक तो फेस डाल रखा है और फुट में 2 तार डाल रखा है, जिसमें कि दोनों एक एक कोण बक्से के लिए है। तो उस मिस्त्री के लिए कहना चाहता हूँ, अबे गांडू, तुझे प्लास पेचकस सही से पकड़ना नहीं आता है, बन जाता है मिस्त्री हैं। जब एक ही तार गीजर के लिए जा रहा है तो एक ही तार घुसाएगा ना आउटपुट में। जब ये एमसीबी लगा है गीजर के लिए तो एक ही तार घुसाएगा ना, 2 तार किस लिए घुसा रखा है। कम से कम प्लेट लगाने आता है तो चेक तो सही से कर लिया कर, कौन सा वायर कहाँ जा रहा है नहीं जा रहा है। नहीं समझ में आता है तो पूछ लिया कर। बन जाता है मिस्त्री गांडू चूतिए तेना।